वर्षा की बूंदें जब आकाश से धरती पर गिरती हैं, तो मिट्टी के साथ मिलकर सारे वातावरण को सुगंधित बना देती हैं। परंतु जब यही वर्षा की बूंदें किसी स्थान पर एक साथ बादल फटने के कारण गिरती हैं, तो उस स्थान पर बाढ़ भी ला सकती हैं। इसी प्रकार जीवन में भी यदि हम किसी व्यक्ति की सज्जनता और उदारता का मोल नहीं रखते, तो जो व्यक्ति वर्षा की बूंदों की भांति हमारे जीवन में एक अच्छा परिवर्तन ला सकता है, वही व्यक्ति हमारे विनाश का कारण भी बन सकता है। नीतियां मेरी, नियति आपकी।